दोस्तों, आज इस लड़की की छोटी बहन का बर्थडे है जिसको बारबी बहुत ही ज्यादा पसंद होती है। इसलिए उसके लिए एक बारबी का केक बनाने की सोचती है। वो सबसे पहले एक डॉल की मदद से उसका मोल्ड बनाती है और फिर बारबी के गाउन को बनाने लगती है। जब तक वो ये सब कर रही है, आप ना तो मैं आपको कोई कसम दूंगी और ना ही बोलूंगी कि गर्ल हो तो ये करो, बॉय हो तो वो करो। लेकिन अगर वीडियो जरा सी भी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और देखिए कितना सुंदर केक बनकर तैयार हुआ है।